वेलकम टू आरपीआर एजुकेशन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कार्यपालक सहायक नालंदा डिस्ट्रिक्ट की ओर से एक ऑफिशियल न्यू अपडेट जारी हुआ है, जो कि न्यू नोटिस है। इसमें दोस्तों हो जाए आप लोग को बता दूं, क्या फिर से एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा, व्हाट टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट जारी हो गया है और मेरिट लिस्ट भी। तो जो है महत्वपूर्ण जानकारी है, ज़रूर देखिए। आइए जान लेते हैं। उसके लिए हम लोग जो है ऑफिशियल वेबसाइट में चलते हैं। चलिए दोस्तों, ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए। आप लोग भी जो ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। उसके बाद जो सबसे पहले नोटिस पे क्लिक करेंगे। चलिए, नोटिस पे क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर अनाउंसमेंट पे क्लिक करना है। इसमें जैसे क्लिक करेंगे एक पेज यहाँ पे खुल के आ गया है, आप लोग देख पाएंगे। उसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे आज ही का डेट यानी 27/12/2018 के यहाँ पे जो 3 नोटिस जारी किया है। तो क्या है नोटिस, चलिए बताते हैं। उससे पहले यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, ये जो यहाँ पे पहले वाला नोटिस है, इसमें आप लोग को जो बताया गया 75% जिनका जो यहाँ पे मार्क्स होगा उनका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा और उनका जो एग्ज़ाम भी होगा। तो उनका भी एग्ज़ाम भी हुए हैं, यहाँ पे देख पाएंगे। तो फर्स्ट नोटिस है जो 4/12/2018 को एग्ज़ाम हुआ था हिंदी और इंग्लिश का, यहाँ पे जो नोटिस जारी किया है। चलिए क्लिक करके नोटिस देख लेते हैं डाउनलोड करके यहाँ से। चलिए डाउनलोड हो रहा है, थोड़ा बहुत यहाँ पे वेट करते हैं। चलिए डाउनलोड हो गया। अब जैसे ही ओपन होगा आप लोग को बताते हैं। सबसे पहले देख पाएंगे सीरियल नंबर, उसके बाद रोल नंबर, नेम, फादर्स नेम और यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश का जो यहाँ पे मार्क्स लाए हैं, ये दोनों को जोड़ के यहाँ पे जो फुल मार्क्स दिया गया है। ठीक है, टोटल यहाँ पे देख पाएंगे 13 पेज के यहाँ पे जो PDF है, उसमें जो है 471 लोगों ने जो यहाँ पे एग्ज़ाम दिए। ठीक है, एग्ज़ाम देने के बाद चलिए 2 बार बैक करते हैं। ये फर्स्ट यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन था। अब सेकंड नोटिफिकेशन, इसमें जो है जो पास किए हैं उनका मेरिट लिस्ट यहाँ पे बनाया गया। ठीक है, मेरिट लिस्ट बनाने के बाद ये जो PDF है, इसमें चलिए क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करके यहाँ पे डाउनलोड करते हैं। मेरिट लिस्ट में किन का नाम आया है देख लेते हैं। चलिए यहाँ पे डाउनलोड कर लिए। आप दोस्तों यहाँ पे बता दो आप लोग को, ये जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया गया, जिसमें जो है टोटल जो है 35 लोगों का यहाँ पे जो लिस्ट में नाम दिया गया है। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे, 35 लोगों का नाम आया है। अब एक बार बैक कर लेते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट में जाते हैं। तो ये दोनों नोटिफिकेशन का काम हो गया। अब लास्ट यहाँ पे नोटिस जो दिया गया है, इसमें बताया जा रहा है कि देख पाएंगे यहाँ पे पहले बताया था 75% लोगों का यहाँ पे जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। अभी जो बता रहा है कि 65% वाले का यहाँ पे जो एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा, वो भी 31/12/2018 के बाद जो आप लोग का एग्ज़ाम होगा। यहाँ पे देख पाएंगे 4/1/2019, 5/1/2019 को आप लोग को एग्ज़ाम होने वाले हैं। और आपका एडमिट कार्ड जो डाउनलोड होगा 31/12/2018 के बाद होने वाला है। तो 1 तारीख को आप लोग जो अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिएगा, 75% वाले और जो 65% वाले। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे एक यहाँ पे नोटिस जारी किया है। चलिए इस नोटिस में क्लिक करके डाउनलोड करके देख लेते हैं। चलिए इसमें जैसे डाउनलोड करेंगे उसके बाद देख पाएंगे आप लोग सबसे पहले सीरियल नंबर, फिर रोल नंबर, जो एप्लीकेशन ID नंबर है ये है रोल नंबर। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देख पाएंगे नेम दिया हुआ और एग्ज़ाम वेन्यू जो है आप लोग का एड्रेस है, ये एग्ज़ाम जो होने वाले रूम के लैब का नाम। ठीक है, उसके बाद डेट पर देख पाएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे टाइमिंग देख पाएंगे कब एग्ज़ाम होगा, कितने बजे। टोटल यहाँ पे 50 पेज की PDF है दोस्तों। टोटल यहाँ पे लगभग जो हमने काउंट किए 3500 स्टूडेंट यहाँ पे जो है 3500 स्टूडेंट का नाम है यहाँ पे। बस इसमें जो आप लोग को बताया गया, यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूँ, रोल नंबर, नेम, वेन्यू और डेट और टाइमिंग। ठीक है, क्या चीज़ का एग्ज़ाम होने वाला है ये आप लोग को यहाँ पे डिक्लेयर नहीं किया, जो कि आप लोग का डिक्लेयर होगा 1 तारीख को, 1 जनवरी को, 1 जनवरी या 2 जनवरी। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बताया गया आप लोग को 31/12/2018 यानी कि आफ्टर लॉगिन आप लोग को जो 31/12/2018 के बाद आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद आप लोग देख पाएंगे और आप लोग का एग्ज़ाम देख पाएंगे। यहाँ पे 2 दिन होगा। ठीक है, तो आप लोग समझ गए होंगे, आशा करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे दोस्तों। यहाँ पे हम आप लोग को बता दूँ, जिनका जो 65% है वो लोग जो प्लीज़ एक बार कमेंट कीजिएगा अगर आप लोग का एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाता है। ठीक है, तो इस वीडियो के माध्यम से इतना ही था, इतना ही जानकारी इसमें दिया हुआ था, तो आपको इतना ही जानकारी दे दी है। आशा करता हूँ पूरी जानकारी आपको मिल गई, जानकारी अच्छी लगी, यूज़फुल लगी तो आप लोग लाइक ज़रूर कीजिएगा और आपकी मन की बात कमेंट पर लिखिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं इसी तरह और एक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।